हेलो कोलकाता, चलिए आज आपको लेकर चलते हैं कोलकाता की इको पार्क में। यहाँ पर एंट्री के साथ खूबसूरत फूलों ने हमारा स्वागत किया और मौसम तो बहुत ही ज़्यादा सुहाना था। पार्क में बच्चे खेलते हुए बहुत ही ज़्यादा प्यारे लग रहे थे। हमने आईफिल टावर की ओर गए और तस्वीरें खींची और लेक की तरफ आगे बढ़ गए। फिर कुछ दूर चलकर हमें बहुत ज़्यादा भूख लग गई, जिसकी वजह से हम फूड कोर्ट में रुके और पेट पूजा की। रास्ते में टॉय ट्रेन और डुओ साइकिल का लोग बहुत आनंद उठा रहे थे। हम लोग इको पार्क के विलेज एरिया में पहुंच गए, जहां गांव का वातावरण और उसकी प्राकृतिक खूबसूरती को दर्शाया गया था। गांव का जीवन बहुत ही शांत और शुद्ध माना जाता है, क्योंकि गांव के लोग प्रकृति के अधिक निकट होते हैं। हालांकि इसकी चुनौतियां भी है। वहां का जीवन शांतिपूर्वक होता है, लेकिन कुछ आधुनिक सुविधाएं से वो लोग वंचित होते हैं, जो जीवन को आनंदमय बना देते हैं। दूसरा पार्ट आप जरूर देखें।